ग्रेट ग्रैंडफादर ट्री। तो ये है वो ट्री जिसे ऑफिशियली वर्ल्ड का ओल्डेस्ट ट्री घोषित कर दिया गया है। ये 28 मीटर लॉन्ग और 4 मीटर वाइड ट्री साउथ अमेरिकन कंट्री चिली में लोकेटेड है और इसकी एस्टिमेटेड जो एज है ना वो है 5484 ईयर। तो जरा सोचिए कि इस ट्री ने ना जाने कितने ही क्लाइमेट चेंज एक्टिविटी को झेला होगा। पर कुछ भी हो, आज के वक्त में ऑफिशियली ये ग्रेट ग्रैंडफादर ट्री बन गया है ओल्डेस्ट ट्री ऑफ द वर्ल्ड।